ये है कॉस्मिक बाइट थीमिस CBGK21, अब तक का सबसे चीपेस्ट मैकेनिकल RGB गेमिंग कीबोर्ड। एक्चुअली ये 61 कीज कीबोर्ड। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये इतना छोटा है, इसको अपन अपने नॉर्मल कीबोर्ड से कंपेयर करके देखते हैं। नॉर्मल कीबोर्ड के कंपैरिजन से तो ये काफी छोटा सा लग रहा है। मतलब देखो इतने एरिया में ये कवर हो चुका है। ये कीबोर्ड 60% लेआउट के हिसाब से बनता है। मतलब अगर नॉर्मल कीबोर्ड के कंपैरिजन से देखा जाए तो 60% पार्ट होता है। एक्चुअली ये गेमिंग के परफेक्शन के लिए इसको इस टाइप से डिजाइन किया जाता है। इसकी ना मैकेनिकल कीज है तो आवाज काफी प्यारी लगती है। ये कीबोर्ड पर की RGB सपोर्ट विद 10 प्रीसेट्स के साथ आता है। इसमें आपको ऑटेमियो की तरफ से ब्लू मैकेनिकल स्विचेस मिलते हैं जो कि बाकियों के मुकाबले ज्यादा टैक्टाइल होते हैं। साथ ही में इसमें आपको ऑल की एंटी घोस्टिंग फीचर मिलता है। नॉर्मल कीबोर्ड पे सारी की प्रेस करने पे कुछ 2-4 ही रजिस्टर होती है, लेकिन गेमिंग कीबोर्ड पे प्रेस करो तो सारी रजिस्टर हो जाती है।